एसी चल रहा है पर ठंडक बिल्कुल नहीं आ रही। एसी ऑन है लेकिन हवा सिर्फ नाम की आ रही है। कभी पानी टपकता है, कभी आवाज करता है। टेंशन मत लो, एसी चेक करके तुरंत ठीक कर देते हैं। लगता है काफी टाइम से सर्विस ही नहीं हुई है। देखिए, इसी वजह से कूलिंग बिल्कुल बंद हो गई थी। अब प्रॉपर डीप क्लीनिंग हो रही है, सारी गंदगी निकल जाएगी। गैस प्रेशर भी चेक करके परफेक्ट लेवल पे सेट कर दिया। अब स्टार्ट होते ही ठंडी हवा फील हो रही है। अब घर में मिलेगी असली ठंडक और आराम। होम सॉल्यूशन सर्विस सेंटर, आज ही सर्विस बुक करें।